दोस्तों इस व्यक्ति का नाम है ज्योतिराज, लेकिन लोग इसे मंकी मैन के नाम से जानते हैं क्योंकि ये बंदरों की तरह सीधी दीवारों पर बड़े ही आसानी से चढ़ जाते हैं। इतना ही नहीं, ये किसी भी बिल्डिंग और घर के छत से अपने पैरों के सहायता से किसी बंदर की तरह लटक जाते हैं और इसी तरह लटकते हुए 360 डिग्री तक घूम जाते हैं। और इनका बेस्ट मूव है उल्टा लटक कर अपने बॉडी से 90 डिग्री का एंगल बनाना, जो कि इस तरह एक आम आदमी का कर पाना नामुमकिन है। दोस्तों इन्हें ये अपना टैलेंट तब पता चला जब इन्होंने सुसाइड करने के लिए एक सीधी पत्थर पर बिना किसी सहायता के चढ़ गए थे। और जब लोगों ने इनका ये कारनामा देखा तो वहाँ पर लोगों का भीड़ लग गया और सब लोग वहाँ तालियां बजाने लगे और इसे मंकी मैन कहने लगे। उसके बाद इन्हें अपना टैलेंट पता चला।